इस IFB वॉशिंग मशीन को प्रॉब्लम फाउंड करते करते हम लोगों को अभी 2 से 2.5 घंटा लग गया है। अभी जीतू टेक्नीशियन पीछे कस रहा है। कसने के बाद मालूम चला है इसका ड्रम चेंज होगा। तो अभी हम लोग इसका ड्रम का ऑर्डर लगवाएंगे। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, बाकी पूरा इसका खुला हुआ है। तो चलिए अब इसको ड्रम के ऑर्डर लगवाते हैं और इसका ड्रम चेंज हो जाएगा, प्रॉब्लम सोल्व होगा। प्रॉब्लम देखिए क्या है, देख सकते हैं आप, यही आवाज़ है नचने पर।